हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ अपर्णा हियर वंस अगेन। सो आज आपको एक स्पेशल जो रेसिपी मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे आटा और रवा का स्पेशल केक का रेसिपी आपको बताने वाली हूँ। जैसे आटा ऑलरेडी मैंने लिया हुआ है, इस पे 2 कप आटा हमने इसमें यूज़ किया है। इस तरह से आपको इसको जो सान देना है। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको सान दिया है। अभी नेक्स्ट प्रोसेस बताती हूँ क्या करना है। अभी इस पे कोको पाउडर मैं यूज़ करने वाली हूँ। ज़्यादा इसको यूज़ नहीं करना है, इसे भी हमें सानना है। हमें इसे अच्छे से हमने सान दिया है। इसे इस तरह से हमने मिक्स कर दिया फ्रेंड, जैसे कि कोको पाउडर की बहुत अच्छी सुगंध आ रही है। अभी इस पे जो हम थोड़ा सा इसमें सूजी डालेंगे। ज़्यादा सूजी हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। इस तरह में इसे मिक्स कर देना है। अभी नेक्स्ट स्टेप बता दी, इस पे करना क्या है आपको। अभी इसमें दूध हमने जैसे गर्म किया हुआ है। अभी इसमें जो हमें दूध डालना है, 1 बड़े कॉफी मग जितना इसमें दूध हमने डाला हुआ है। इसमें आपको जितना ज़रूरत पड़े उसमें आपको उतना ही इसमें दूध डालना है। अभी नेक्स्ट अभी इसमें जैसे डालूंगी, इसमें कॉन्डेंस मिल्क डालूंगी। जैसे कि इसमें हमने अच्छे से इसको विस्क कर दिया है। जैसे देखिए, इसमें जो लम्स था ये पूरी तरह से अभी जो है ये पूरा मिक्स हो चुका है। अभी नेक्स्ट इसमें हम जो है 2 अंडा इसमें हम डालेंगे। इसको हमें अच्छे से मिलाना है।
अभी नेक्स्ट आपको मैं बताती हूँ इस पे करना क्या है। इसमें अभी इसमें मिलाएंगे हम, इसमें व्हाइट बटर मिलाने वाले हैं। जैसे देखिए व्हाइट बटर जो है हमें इसको थोड़ा सा हमें पिघल देना है इसे। अभी नेक्स्ट इस पे जैसे मैं ब्राउन, इसमें जो है ब्राउन शुगर मिला रही हूँ। इस पे काफ़ी स्वीट होती है ये, और ये जो है जैसे अगर आप कैलोरी कॉन्शियस है तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ऑर्गेनिक पाम, जैसा पाम शुगर है ये। अब ये जो व्हाइट बटर हमने गल गया है इसमें, अभी हमें इसे डाल देना है। इस पे थोड़ा सा हमें बेकिंग पाउडर डालना है। अभी नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ इस पे करना क्या है। जैसे ड्राई फ्रूट के हिसाब से थोड़ा सा हम इसमें बादाम मिक्स करेंगे। और किशमिश मिक्स करना है इसे। ये देखिए जैसे देखो ऊपर फूल गया है, देख पा रहे हैं आप कंसिस्टेंसी, ये फूल गई है। अभी नेक्स्ट आपको स्टेप बता रही हूँ इस पे करना क्या है। अभी जैसे हमने इसको जो है, अब इसको ओवन हम नहीं यूज करेंगे इस पे। अभी इसमें जो है हम यूज करेंगे कढ़ाई, यूज करने वाले हैं। जैसे नॉनस्टिक कढ़ाई है ये, नॉनस्टिक कढ़ाई के इसमें हमें घी देके तो इसको जो है ग्रीस कर देना है इस तरह से। अभी नेक्स्ट अभी जो मैंने मिक्सचर बनाया हुआ है ये हमें डाल देना है।
इस तरह से कर दिया है। अभी नेक्स्ट स्टेप मैं आपको बताती हूँ इस पर करना क्या है। इन द मीन टाइम इसमें थोड़ा सा डेकोरेशन के हिसाब से इसमें हम इस तरह से सजा देंगे। अभी मैं आपको जो नेक्स्ट स्टेप बता रही हूँ उस पर करना क्या है। भी जैसे कि हमने इसको स्लो गैस पे रख दिया है, भी स्लो गैस पे इसको रख दिया। इन द मीन टाइम इसको जो है 30 to 40 मिनट्स तक जो है, मैक्सिमम 50 मिनट्स तक आपको इस तरह से आपको इसको बनने देना है। और इसको जो मैं ढांक देती हूँ, ये जैसे देखिए इस तरह से ये है। अब इसको हम ढक देंगे। जैसे देखिए अभी हमने केक जैसे बिठाया था, तो अब जैसे आप देख पा रहे, देखिए काफ़ी अभी बन चुका है, थोड़ा सा होना भी और बाकी है। जैसे देख पा रहे थोड़ा कच्चा भाव थोड़ा सा है, इसको पूरी तरह से हमें कुक करना है। जैसे अगर कच्चा भाव रहता है तो इसमें जो केक जो है इसमें स्वाद में मज़ा नहीं आएगा। फ्रेंड जैसे कि आप देख पा रहे हैं आज हमारा ये जो चॉकलेट केक है सूजी और आटा देके बनाया, ये बन चुका है। फ्रेंड्स आप ज़रूर से इसको आप घर पे ट्राई कीजिए, आई एम श्योर आपको ज़रूर से ये पसंद आएगा। थोड़ा पेशेंस वाला वर्क है, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखेंगे तो देखिए काफ़ी अच्छा आपको इसका रिजल्ट आएगा। फ्रेंड्स आपको अगर कुछ भी कंसर्न हो, कुछ भी कमेंट्स हो, फील फ्री टू शेयर एंड आस्क मी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपको रेड बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस करना नोटिफिकेशन के लिए। टिल देन फ्रेंड्स स्टे ट्यून्ड, हैव फन, हैव अ प्लेजेंट डे। थैंक यू एंड हैव अ प्लेजेंट वीकेंड टू।